अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप। आज के लेसन में हम इंग्लिश ग्रामर सीरीज़ जो हमने शुरू की हुई है उसमें हम बिगिनिंग, मिडल एंड एंडिंग साउंड ऑफ ए जो है वो हम पढ़ने वाले हैं। एक की इब्तदाई, दरमियानी और आखिरी आवाज़। जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को बिगिनिंग साउंड ऑफ ए, जो वावल हरूफ में ए है उसकी हम इब्तदाई आवाज़ जो है वो हम पढ़ने वाले हैं। ए एन टी, आंट। ए एन टी, आंट। आंट मीन चूंटी। ए एन टी, आंट। आंट मीन चूंटी। ए डबल पी एल ई, apple. Apple mean सेब। A double P L E, apple. A double P L E, apple. Apple mean सेब। Apple mean सेब। A E R O P L A N E, aeroplane. A E R O P L A N E, aeroplane mean हवाई जहाज। A E R O P L A N E, एरोप्लेन, जहाज, हवाई जहाज। A X E, ऑक्स। A X E, ऑक्स मीन कुल्हाड़ा। A X E, ऑक्स, कुल्हाड़ा। A X E, ऑक्स मीन कुल्हाड़ा। अब पढ़ते हैं हम मिडल साउंड ऑफ ए, यानी हर्फ ए की दरमियानी आवाज़। अब ये वावल हरूफ जो ए है ये दरमियान में हम इसका पढ़ेंगे। दरमियानी आवाज़ MAN, मैन। मैन मीन आदमी। MAN, मैन। मैन मीन आदमी। मैन का मतलब है आदमी। FAN, फैन। FAN, फैन। फैन मीन पंखा। FAN, फैन। फैन मीन पंखा। फैन मीन पंखा। VA और N, वैन। वैन मीन वैगन या गाड़ी भी इसको बोला जा सकता है। VAN, वैन। वैन मीन वैगन या गाड़ी। BAT, बैट। BA और T, बैट। बैट मीन बल्ला। बैट मीन बैट या बैट मीन बल्ला। BAG, बैग। BAG, बैग। बैग मीन बस्ता या बैग। बैग मीन बैग या बैग मीन बस्ता। ऑनलाइन स्कूल एंड कुरान क्लास व्हाट्सएप पे ज्वाइन कर सकते हैं। हर्फ ए की आखिरी आवाज़ हम पढ़ने वाले हैं। FLORA, फ्लोरा, फूल को कहते हैं। FLORA, फ्लोरा। SODA, सोडा, ये जो हम पीते हैं सोडा। SODA, सोडा। सोडा मीन सोडा। SODA, सोडा। सोडा मीन सोडा। SOFA, सोफ़ा। सोफ़ा का मतलब है सोफ़ा, ठीक है। SOFA, सोफ़ा, ये जो सोफ़ा सेट होता है जो बैठने के लिए इस्तेमाल होता है इसको हम सोफ़ा कहते हैं। SOFA, सोफ़ा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। सब्सक्राइब स्टडी होम TV, लाइक और शेयर करना मत भूलें।